सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। जय श्री सीताराम जी हरि, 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 जय श्री सीताराम जी हरि। भरत शपथ तें सत्य कहूँ, परिहरि कपट दुराव। हर्ष समय विस्मौ करसी, कारण मोह सुनाओ। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। तुझे भरत की सौगंध है, छल कपट छोड़ करके सब सच सच का तू हर्ष के साथ विषाद कर रही है, मुझे इसका कारण सुनाओ। ऐसे केकई ने मंथरा से पूछा। एक कहीं बारी आस सब पूजी, अब कुछ कहब जीभ करि दूजी। फोरे जगत कपारु अभागा, भलहु कहत दुख रहूं लागा। मंथरा ने कहा, सारी आशाओं तो एक ही बार कहने में पूरी हो गई, अब तो दूसरी जीभ लगा करके कुछ कहूँगी। मेरा अभागा कपाल तो फोड़ने ही योग्य है, जो अच्छी बात कहने पर भी आपको दुख होता है। कहीं सुठी पूरी बात बनाई, ते प्रिय तुम्हें करो मैं माई। हमहु कबहि अब ठाकुर सोहाती, नहीं तो मौन रहब दिन राती। जो झूठी सच्ची बातें बना करके कहते हैं, हे माई वे ही तुम्हें प्रिय है और मैं कड़वी लगती हूँ। अब मैं भी ठाकुर सुहाती मुँह देखी कहा करूँगी, नहीं तो दिन रात चुपी रहूँगी। करी कुरूप विधि पर बस किन्ना, भवालो लिन्ना लाए जो दिन्ना। को निप हो हमई का हानि, चेरी छाड़ी अब हो विका रानी। विधाता ने कुरूप बना करके मुझे परबस कर दिया, दूसरे का क्या दोष। जो बोया सो काटती हूँ, दिया सो पाती हूँ। कोई भी राजा हो हमारी क्या हानि है, दासी छोड़ करके क्या अब मैं रानी होंगी, अर्थात रानी तो होने से रही नहीं। जारे जोग स्वभाव हमारा, अनबल देखे न जाय तुम्हारा। ताते कुछ बात अनुसारी, क्षमो देवी बड़ी चूक हमारी। हमारा स्वभाव तो जलाने ही योग्य है, क्योंकि तुम्हारा अहित मुझसे देखा नहीं जाता, इसलिए कुछ बात चलाई थी, किंतु हे देवी हमारी बड़ी भूल हुई, क्षमा करो। गूढ़ कपट प्रिय वचन सुनी, तिय अर्बुधि रानी। सुरमाया बस बर नहीं, सुहृदय जान पति आन। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। आधार रहित स्थिर बुद्धि की स्त्री और देवताओं की माया के बस में होने के कारण रहस्य युक्त कपट भरे प्रिय वचनों को सुनकर के रानी के कई बैरिन मंत्रिया को अपनी सुहृदय आहुति की हित करने वाली जान करके उसका विश्वास कर लिया। सादर पुनि पुनि पूछहि ओहि, सबरी गान मृग जनु मोहि। तस्मति फिर आय जे भी भाभी, रही चोर घात जन भाभी। बार बार रानी उससे आदर के साथ पूछ रही है, मानो भिलनी के गान से हिरणी मोहित हो गई हो। जैसी भावी होनिहारी होती है, वैसी बुद्धि भी फिर जाती है। दासी अपना दाव लगा करके जानबूझ करके खुश होकर के हर्षित हुई। तुम पूछाऊँ मैं कहत डराऊँ, धरऊँ मोर घर फोरी नाऊ। सज प्रति बहुविध गढ़ी छोली, औद साढ़ साथी तब बोली। तुम पूछती हो तो किंतु मैं कहते डरती हूँ, क्योंकि तुमने पहले ही मेरा नाम घर फोड़ी रख दिया है। बहुत तरह से गढ़ छोड़ करके खूब विश्वास जमा करके तब वह अयोध्या की सरसाती शनि की 7.5 वर्ष की दशा रूपी मंत्रा बोली। प्रिय सिया राम कहाँ तुम रानी, राम ही तुम प्रिय सो बानी। रहा प्रथम अवते दिन बीते, समो फिरे रिपु हुई प्रीते। हे रानी, तुमने जो कहा कि मुझे सीता राम प्रिय है और राम को तुम प्रिय हो, सो वह बात सच्ची है, परंतु यह बात पहले थी। वे दिन अब बीत गए, समय फिर जाने पर मित्र भी शत्रु हो जाते हैं। भानु कमल कुल पोष निहारा, बिनु जल जारी करत सोई छारा। जारी तुम्हारी चाह सवती उखारी, रघु करी उपाय बरबारी। सूर्य कमल के कुल का पालन करने वाले हैं, पर बिना जल के वहीं सूर्य उनको कमल को जला करके भस्म कर देते हैं। सौत कौशल्या तुम्हारी जड़ उखाड़ना चाहती है, अतः उपाय रूपी श्रेष्ठ बाण घेरा लगाकर उसे बांध दो, सुरक्षित कर दो, नहीं तो तुम्हें हानि होगी।
तुमहि न सोच सुहाग बला निज बस जानहु राव मन मलिन मुह मीठ निपुर और सरल सुभाव सियावर रामचंद्र की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। तुमको अपने सुहाग के झूठे बल पर कुछ भी सोच नहीं है। राजा को अपने बस में जानती हो, किंतु राजा मन के मैले और मुंह के मीठे हैं और उसका सीधा स्वभाव है। आप कपट चतुराई जानती नहीं है। चतुर गंभीर राम महतारी बिनु पाई निज बात सवारी प्रथम भरत भूमि ननिहारे राम मातु तब जान बराउ रे। राम की माता कौशल्या बड़ी चतुर और गंभीर है, उसकी था को नहीं पा सकता है। उसने मौका पाकर के अपनी बात बनवा ली। राजा ने जो भरत को ननिहाल भेज दिया है उसमें आप बस राम की माता की ही सलाह समझिए। ऐसा मथुरा ने कैकई से कहा। से वही सकल सबती मोहिनी के गर्वित भरत मातु बल पीके सालु तुम्हार कुशलहि बाई कपट चतुर नहीं होई जनाई। कौशल्या समझती है कि और सब सौतों तो मेरी अच्छी तरह से सेवा करती है। एक भरत की माँ पति के बल पर रहती है। कौशल्या को तुम बहुत ही साल खटक रही हो, किंतु वह कपट करने में चतुर है, अतः उसके हृदय का भाव जानने में नहीं आता, उसे चतुरता में छिपाए रखती है। राजहि तुम पर प्रेम विशेषी सौते स्वभाव सकल नहीं देखी रचि प्रपंच भूपहि अपनाई राम तिलक हित लगन धराई। राजा का तुम पर विशेष प्रेम है। कौशल्या सौत के स्वभाव से उसे देख नहीं सकती है, इसलिए उसने जाल रच करके राजा को अपने बस में करके भरत की अनुपस्थिति में ही राम को राज तिलक के लिए लगन निश्चय करा रही है। यह कुल उचित राम कोटि का सबहि सुहाय मोहि सुटनी का आगिल बात मुझे डर मोहि देव देव फिर सो फल ओहि। राम को तिलक हो यह कुल रघुकुल के उचित ही है और यह बात सभी को सुहाती भी है और मुझे तो बहुत ही अच्छी लगती है, परंतु मुझे तो आगे की बात विचार करके डर लगता है। देव उलट करके इसका फल उसी कौशल्या को दे। रचि पचि कोटिक कुटिलपना की नहीं कपट प्रबोध कहि से कथा सत सवति के जय विधि बाढ़ विरोध सियावर रामचंद्र की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। इस तरह से करोड़ों कुटिलपन की बातें गढ़ करके छोड़ करके मंथरा ने कैकई को उल्टा सीधा समझाया और करोड़ों सौतों की कहानियाँ इस प्रकार से बना बना कर कही जिस प्रकार से विरोध बढ़े। भावी बस प्रतीत उर आई पूछ रानी पुनि शपथ दुहाई का पूछऊँ तुम बहु न जाना निज हित अनहित पहु पहचाना। होनहारी बस कैकई के मन में विश्वास हो गया। रानी फिर सौगंध दिला करके पूछने लगी। मंथरा बोली, क्या पूछती हो? अरे तुमने अभी नहीं समझा? अपने भले बुरे का अथवा मित्र शत्रु को तो पशु भी पहचान लेते हैं। भवु पाक दिन सहज समाजु तुम पाए सुधि मोहिन सन आजू खाजहु परियन राज तुम्हारे सत्य कहे नहीं दोष हमारे। पूरा पखवाड़ा बीत गया, समान सजते और तुम्हारे खबर पाई है। आज तुमसे मैं तुम्हारे राज में खाती पहनती हूँ, इसलिए सच कहने में मुझे कोई दोष नहीं है। ऐसा कैकई को मंथरा ने कहा। जो असत्य कुछ कहब बनाई तो विधि दो ही हमारी सजाई। राम ही तिलक काली जो भयहूँ तुम कह विपित बीज विध भयहूँ। यदि मैं कुछ बना करके झूठ कहती होंगी तो विधाता मुझे दंड देगा। यदि कल राम को राज तिलक हो गया तो समझ रखना कि तुम्हारे लिए विधाता ने विपत्ति का बीज बो दिया। रेख खचाई कहूँ बल भासी भामिनी भयूँ दूध का माखी। जो सुत सहित करऊँ सेवकाई तो घर रहूँ न आन उपाई। मैं यह बात लकीर खींच करके बलपूर्वक कहती हूँ कि हे भामिनी, तो अब दूध की मक्खी हो गई हो। जैसे दूध में पड़ी हुई मक्खी को लोग निकाल करके फेंक देते हैं, वैसे तुम्हें भी लोग घर से निकाल करके बाहर करेंगे। जो पुत्र सहित कौशल्या की चाकरी बजाओगी तो घर में रह सकोगी, अन्यथा घर में रहने का दूसरा उपाय नहीं है। ऐसा मंथरा ने कैकई को उल्टा समझाया। कद्र बिनत ही दिन दुख तुम्हि कौशल्या देव भरत बंदी गृह सोई। लखन राम के नेब सियावर रामचंद्र की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। कद्र ने बिनता को दुख दिया था, तुम्हें कौशल्या देगी। भरत कारागार को सेवन करेंगे, जेल की हवा खाएंगे और लक्ष्मण राम के नायक सहकारी होंगे।
के कई सुत सुनत मृदुबानी, कही न सकई कुछ सही सुखानी। तन पसहु कदली जिमि कापी, कुबरी दसन जीव तब काप चापी। के कई मंथरा की कड़वी बाणी सुनते ही डर कर के सो गई, कुछ बोल नहीं सकती, शरीर में पसीना हो गया और वह केले की तरह कांपने लगी। तब कुबरी मंथरा ने अपनी जीभ दांतों तले दबाई। उसे भय हुआ कि कहीं भविष्य का अत्यंत डरावना चित्र सुनकर के कहीं कि हृदय की गति न रुक जाए, जिससे उल्टा सारा काम ही बिगड़ जाए। कहीं कहीं कोटि की कपट कहानी, धीरजहु धरहु प्रबोध से रानी। फिरा कर्म प्रिय लागी कुचाली, बकी सराही मानी मराली। फिर कपट की करोड़ों कहानियाँ कह करके उसने रानी को खूब समझाया कि धीरज रखो। केकई का भाग्य पलट गया, उसे कुचाल प्यारी लगी। वह बगुली को हंसनी मान करके, बैरनी को हित मान करके उसकी सराहना करने लगी। सुनु मंथरा बात फुरी तोरी, दाहिने आँख नीत फरकन मोरी। दीन प्रीति देखहूँ राति कुछ अपने, कहूँ न ते मोह बस अपने। केकई ने कहा, मंथरा सुन, तेरी बात सत्य है। मेरी दाहिनी आँख नित्य फड़का करती है। मैं प्रतिदिन रात को बुरे स्वप्न भी देखती हूँ, किंतु अज्ञानवश तुझे कहती नहीं हूँ। कहा करो सखी सूद सुभाऊँ, दाहिने बाम न जाऊँ काऊँ। सखी क्या करूँ, मेरा तो सीधा स्वभाव है, मैं दया भया कुछ भी नहीं जानती हूँ। अपने चलन आज लगी, अनभल काऊँ किन्न। यही अग एक ही बार मोहि, दय सहस दुख दिन। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। अपनी चलते जहाँ तक मेरा बस चला, मैंने राजा तक कभी किसी का बुरा नहीं समझा और बुरा नहीं किया। फिर न जाने किस पाप से देव ने मुझे एक ही साथ यह दुसह दुख दिया। नई हर जन्म भरब बरुब जाई, जियत न करब सवति सेवकाई। अरिबस दो जियावत जाही, मरुन नीक तेहि जीवन चाही। मैं भले ही नैहर जाकर के वहीं जीवन बिता दूंगी, पर जीते जी सौत की चाकरी नहीं करूंगी। देव जिसको शत्रु के बस में रख करके जिलाता है, उसके लिए तो जीने का अपेक्षा मरना ही अच्छा होता है। ऐसा के कही दीन बचन का बहु विधि रानी, सुनि कुबरी प्रिय माया ठानी। अस कस कहूँ मुनि मन ऊना, सुख सुहाग तुम कहूँ दिन दूना। रानी ने बहुत प्रकार के दिन वचन कहे। उन्हें सुनकर के कुबरी ने प्रिया चरित्र फैलाया। वह बोली, तुम मन में ग्लानि मानकर ऐसा क्यों कह रही हो? तुम्हारा सुख सुहाग दिन दिन दुगना रात चौगुना होगा। जेहि राउर अति अनुभल ताका, सोई पाए यह फल परिपाका। जब ते कुमत नाम स्वामिनी, मुकुन बासर निंदन जामिनी। जिसने तुम्हारी बुराई चाही है, वही परिणाम में यह बुराई रूप फल पाएगी। हे भामिनी, मैंने जिससे यह कुमत सुनाया है, तब से मुझे न तो दिन में कुछ भूख लगती है और न रात में नींद ही आती है। पूछऊँ गुनऊ रेख तिन खाँची, भरत भुआल थुई यह साँची। भामिनी करऊँ तो कहो उपाय, है तुम्हारी सेवा बस राऊँ। मैंने ज्योतिषियों से पूछा तो उन्होंने रेखा खींच करके, गणित करके अथवा निश्चय पूर्वक कहा कि भरत राजा होंगे। यह सत्य बात है। हे भामिनी, तुम करो तो उपाय में बतलाऊँ। राजा तुम्हारी सेवा के बस में है ही। परहु कूप तुम बचन परा, सकहु पूत पति त्याग। कहसी मोर दुख देखी बड़ा, कस न करब हित लागे। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। केकई ने कहा कि मैं तेरे कहने से कुएं में गिर सकती हूँ, पुत्र और पति को भी छोड़ सकती हूँ। जब तू मेरा बड़ा भारी दुख दे करके कुछ कहती है, तो भला मैं अपने हित के लिए उसे क्यों न करूँगी। कुबरी करी कबूली केकई, कपट छोरी उर पान टेरी। लखन रानी निकट दुख कैसे, चरई हरित तिन बलि पशु जैसे। कुबरी ने केकई को सब तरह से कुबूल करवा करके, अर्थात बलि पशु बना करके, कपट रूपी छुरी को अपने कठोर हृदय रूपी पत्थर पर टेया, उसकी धार को तेज किया। रानी केकई अपने निकट के शीघ्र आने वाले दुख को कैसे नहीं देखती। जैसे बलि का पशु हरी भरी घास चरता है, पर वह नहीं जानता है कि मौत सिर पर नाच रही है। सुनत बात मृदु अंत कोठारी, तेति मनहु मधुमाहु घोरी। कहीं चोरी सुधि अहि कि नाही, स्वामिनी कहीं कथा मोहि पाही। मंथरा की बातें सुनने में तो कम कोमल
कोमल है पर परिणाम कठोर भयानक है, मानो वह शहद में घोल करके जहर पिला रही हो। दासी कहती है, हे स्वामी, तुमने मुझको एक कथा कही थी, उसको याद है या नहीं? दुई बरदान भूप संधाति, मांगहु आज जुड़ावहु छाती। सुतहि राजु राम ही बनवासु, देहु लहु सब सौती हुलासु। तुम्हारे 2 वरदान राजा के पास धरोहर है, आज उन्हें राजा से मांग करके अपनी छाती ठंडी करो। पुत्र को राज और राम को वनवास दो और सौत का सारा आनंद तुम ले लो। भूपति राम शपथ जब करहीं, तब भागहु मोग बचन न टरहीं। होहि अकाज आज निस बीते, बचन मोर प्रिय मानहु जीते। जब राजा राम की सौगंध खा लें तब वर मांगना, जिसे वचन न टले पाए। आज की रात बीत गई तो काम बिगड़ जाएगा। मेरी बात को हृदय से प्रिय या प्राणों से भी प्यारी समझना। ऐसा केकई को मंथरा समझा रही है। बड़क घातु करि पात किनी, कहसी कोप गृह जाऊं। काज सवारहु सजग सबो, सहसा जनिपति आऊं। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। पापनी मंथरा ने बड़ी बुरी घात लगा करके कहा, कोप भवन में जाओ, सब काम बड़ी सावधानी से बनाना। राजा पर सहसा विश्वास न कर लेना, उनकी बातों में न आना। कुबरहि रानी प्राण प्रिय जानी, बार बार बड़ी बुद्धि बखानी। तो समहित न मोर संसारा, बड़े जात का भय से आधारा। कुबरी की रानी ने प्राणों के समान प्रिय समझ करके बार बार उसकी बड़ी बुद्धि का बखान किया और बोली, संसार में मेरा तेरे समान हितकारी और कोई नहीं है। तू मुझ बही जाती हुई के लिए सहारा हुई। जो विधि पूर्व मनोहर कालू, करो ते चक पुतरी आली। बहुविधि चोरहि आदुरुष दोई, कोप भवन गौनी के कई। यदि विधाता कल मेरा मनोरथ पूरा कर दे तो हे सखी, मैं तुझे आंखों की पुतली बना लूंगी। इस प्रकार दासी को बहुत तरह से आदर देकर के कई कोप भवन में चली गई। विपति बिजु बिरसारी तुचेरी, भूई भई कुमति के कई केरी। पाई कपट जल अंकुर जामा, बर दो दल दुख फल परिणामा। विपत्ति कला बीज है, दासी बरसा ऋतु है। केकई की कुबुद्धि उस बीज के बोने के लिए जमीन हो गई। उसमें कपट रूपी जल पाकर के अंकुरित फूट निकला। दोनों वरदान उस अंकुर के 2 पत्ते, अंत में इसके दुख रूपी फल होंगे। कोप समाज साज सब होई, राज करत निज कुमति बिगोई। राउर नगर कोलाहुल होई, यह कुचाल कुछ जान न कोई। केकई कोप का सब साज सजा करके कोप भवन में जा गई, सो गई। राज करती हुई वह अपनी दुष्ट बुद्धि से नष्ट हो गई। राजमहल और नगर में धूमधाम मच रहा है, इसे कुचाल को कोई कुछ नहीं जानता। प्रमुदित पुर नर नारी, सब सजहि सुमंगल चारी। एक बहु सबहि एक नृगमहि, भीर भूप दरबार। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। बड़े ही आनंदित होकर के नगर के सब स्त्री पुरुष सुमंगल चार के साज सज रहे हैं। कोई भीतर जाता है, कोई बाहर निकलता है। राजद्वार में बड़ी भीड़ हो गई है। बाल सखा सुनिहि हर साई, मिलि 10 5 राम पहि जाहि। प्रभु आदरहि प्रेम पहचानी, पूछहि कुशल खेम मृदुवानी। श्री राम जी के बाल सखा राज तिलक का समाचार सुनकर के हृदय में खुश हो रहे हैं। वे 10-5 मिलकर के श्री राम जी के पास जाते हैं। प्रेम पहचान के प्रभु श्री राम जी उनका आदर करते हैं और कोमल वाणी से कुशल क्षेम पूछते हैं। फिर ही भवन प्रिय आयुष पाई, करत परस्पर राम बड़ाई। को रघुवीर सरिस संसार, शील स्नेह निमाह निहारा। अपने प्रिय सखा श्री राम जी का आज्ञा पाकर वे आपस में एक दूसरे की श्री राम जी की बड़ाई करते हुए घर लौटते हैं और कहते हैं कि संसार में श्री रघुनाथ जी के समान शील स्नेह को निवाह करने वाला कौन है। जय जय देन कर्म बस भ्रमहि, तह तह इस देव यह हमहि। सेवक हम स्वामी सिय नाहु, होय नाथ यह और निभाहूँ। भगवान में यही दे कि हम अपने कर्म बस भ्रमते हुए जिस योनि में जन्म लें, वहाँ उस योनि में हम तो सेवक हो और सीतापति श्री राम जी हमारे स्वामी हो, यह नाता अंत तक निभ जाए।
अस अभिलाष नगर सब काऊँ, के कया सुता हृदय अति दाऊँ। को न को संगति पाई न साई, हरऊ न नीच स्मते चतुराई। नगर में सबकी ऐसी ही अभिलाषा है, परंतु केकई के हृदय में बड़ी जलन हो रही है। कुछ संगति पाकर के कौन नष्ट नहीं हो जाता है। नीच के मत के अनुसार चलने से चतुराई नहीं रह जाती है। साँझ समय सानंद निपा, गयों के कई गेह। गौन ठुरता निकट किए, जन धरि देह स्नेह। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। संध्या के समय राजा दशरथ आनंद के साथ केकई के महल में गए, मानो साक्षात स्नेह ही शरीर धर करके निठुरता के पास गया हो। कोप भवन सुनि सकुचहु राऊँ, भय बस अघौर परहु न पाऊँ। भुरपति बसई महाबल नाके, नरपति सकल रही रुख ताके। कोप भवन का नाम सुनकर के राजा सहम गए, डर के मारे उनका पांव आगे नहीं जाता है। स्वयं देवराज इंद्र जिनकी भुजाओं के बल पर राक्षसों से निर्भय होकर के बसते हैं और संपूर्ण राजा लोग उनका रुख देखते रहते हैं। सो सुनितियरी सुगयु सुखाई, देखो काम प्रताप बढ़ाई। सुलकुशिल असी अंगव निहारे, ते रतिनाथ सुमन सर मारे। वहीं राजा दशरथ स्त्री का क्रोध सुनकर के सूख गए। कामदेव का प्रताप और महिमा को देखिए, जो त्रिशूल वज्र और तलवार आदि को चोट अपने अंगों पर सहने वाले हैं, वे रतिनाथ कामदेव के पुष्प बाण से मारे गए। सभय नरेश प्रिया पहि गयहूँ, देख दशा दुख दारुण भयहूँ। भूमि सैन पट मोट पुराना, दिए डारि तन भूषण नाना। राजा डरते डरते अपनी प्यारी केकई के पास गए। उसकी दशा देख करके उन्हें बड़ा ही दुख हुआ। केकई जमीन पर पड़ी है, पुराना मोटा कपड़ा पहनी हुई है, शरीर के नाना भूषण को उतार करके फेंक दिया है। कुमतहि कसी कुभेशता भाभी, अनहित भावत सुचजुन भाभी। जाय निकट निपुका मृदुबानी, प्राण प्रिया के हेतु रिसानी। उस दुर्बुद्धि के कई को यह कुभेश बुरा भेष कैसे फब रही है, मानो भावी विधवापन की सूचना दे रही हो। राजा उनके पास जाकर के कोमल वाणी से बोले, हे प्रिय, हे प्राण प्रिय, किस लिए रिसाई हो, रूठी हो। कहीं हे तुरानी निशानी, परसत पानी पति है नेवराई। मानो सुरस भुअंग भामिनी, विषम भांति निहारी। दो बासना रसना दसन बर मर, ठारू देखई। तुलसी निपति भव्यता, बस काम कौतुक लेखई। हे रानी, किस लिए रूठी हो। यह कहकर के राजा उसे हाथ से स्पर्श करते हैं तो वह उनके हाथ को झिड़क करके हटा देती है और ऐसे देखती है मानो क्रोध में भरी हुई नागिन क्रूर दृष्टि से देख रही हो। दोनों वरदानों की वासनाएं उन नागिन की दो जीभ और दो वरदान दांत है, वह काटने के लिए मर्म स्थान देख रही है। तुलसीदास जी कहते हैं कि राजा दशरथ होनहारी के बस में होकर के इसे इस प्रकार हाथ झटकने और नागिन की भांति देखने को कामदेव की क्रीड़ा ही समझ रहे हैं। बार बार कहराऊँ सुमुखी, सुलोचनी फ्यो बचनी। कारण मोह सुनाऊँ गजगामिनी, निज कोप कर। राजा बार बार कह रहे हैं, हे सुमुखी, हे सुलोचनी, हे कोकिल बैनी, हे गजगामिनी, मुझे अपने क्रोध का कारण तो बता। अनित तोर प्रिया कोई किन्ना, होई दुई सिर के जमु चहलिन्ना। कहूँ के रंग कहीं करो नरेशु, कह क्यों नृपहु निकासो देशु। हे प्रिय, किसने तुम्हारा अनिष्ट किया है, किसको दो सिर है। यमराज किसको लेना चाहते हैं, अपने लोक को ले जाना चाहते हैं। कह किस कंगाल को राजा कर दूं या किस राजा को देश से निकाल दूं। सकूँ तोर अरि उमरु मारी, का कीट प्रिय नर नारी। जान सिमोर सुभाव बरोरु, मनु तब आनंद चंद चकोरु। तेरा शत्रु अमर देवता भी हो तो भी मैं उसे मार सकता हूँ। बेचारे कीड़े मकोड़े सरीखे नर नारी तो जीव ही क्या है। हे सुंदरी, तू तो मेरा स्वभाव जानती है कि मेरा मन सदा तेरा मुख रूपी चंद्रमा का चकोर है। प्रिया प्राण सुत बरस बसु मोरे, परिजन प्रता सकल बस तोरे। जो कुछ कहो कपटु करी, तो ही भामिनी राम शपथ सत मोही। हे प्रिय, मेरी प्रजा कुटुंबी सर्वस्व संपत्ति पुत्र, यहाँ तक कि मेरे प्राण भी, ये सब तेरे बस में अधीन है। यदि मैं तुमसे कपट करके कहता हूँ तो हे भामिनी, मुझे 100 बार राम की सौगंध है। बियसी मांग
मन भावती बाता, भूषण सजय मनोहर गाता। घरी कुधरी सुमझ जिय देखू, बेग प्रिया परिहरि कुबेसु। तू हंस करके प्रसन्नतापूर्वक अपनी मनचाही बात मांग ले और अपने मनोहर अंगों को आभूषणों से सजा ले। मौका बेमौका तो मन में विचार कर देख। हे प्रिय, जल्दी इस बुरे भेष को त्याग दे। यह सुनी मन गुनि शपथ, बड़ी हंसी उठी मतिमंद। भूषण सजित बिलोक मृगो, मनौ किराति निफंद। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। यह सुनकर और मन में राम जी की बड़ी सौगंध को विचार करके मंद बुद्धि के कई हंसती हुई उठी और गहने पहनने लगी, मानो कोई भिलनी मृग को देख करके फंदा तैयार कर रही हो। पुनि कह राम हृदय जी जानी, प्रेम पुलकित मृदु मुंजल वाणी। भामिनी भयो तोर बन भावा, घर घर नगर आनंद बधावा। अपने जी में केकई को सुहृदय जान करके राजा दशरथ जी प्रेम से पुलकित होकर के कोमल और सुंदर वाणी से फिर बोले, हे भामिनी, तेरा मन चिता हो गया। नगर में घर घर आनंद और बधावे बज रहे हैं। राम दो काल जुबराजू, सजय सुलोचन मंगल साजू। दल की उठऊँ सुनी हृदय कठोरु, जनु छोई गऊ पाक बरतोरु। मैं कल ही राम को युवराज पद दे रहा हूँ, इसलिए हे सुनैनी तू मंगल साज सज। यह सुनते ही उसका कठोर हृदय दहल उठा, फटने लगा, मानो पका हुआ बाल तोड़ फोड़ा छू गया हो। ये सो पीर भेसते ही गोई, चोर नारी जिम पकट न रोई। लखन न भूप कपट चतुराई, कोट कुटिल मनि गुरु पढ़ाई। ऐसी भारी पीड़ा को भी उसने हंस करके छिपा लिया, जैसे चोर की स्त्री प्रकट होकर नहीं रोती है, जिसमें उसका भेद न खुल जाए। राजा उसकी कपट चतुराई को नहीं लग सक रहे हैं, क्योंकि वह करोड़ों कुटिलों की शिरोमणि गुरु मंत्रा की पढ़ाई हुई है। यद्यपि नीति निपुण नर नाहु, नर चरित्र जल निधि अगाहु। कपट सलेहु बढ़ाई बहोरी, बोल बिहस नयन मृद मोरी। यद्यपि राजा नीति में निपुण है, परंतु प्रिया चरित्र अथाह समुद्र है, फिर भी वह कपट युक्त प्रेम बढ़ा करके ऊपर से प्रेम दिखला करके नेत्र और मुंह मोड़ करके हंसती हुई बोली, मांगु मांगु पै कहूँ प्रिया, कबहु न देहु न लेहु। देन कहूँ वरदान दो, तेहु पावत संदेहु। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। हे प्रियतम, आप मांग मांग तो कह रहे हैं, पर देते लेते कुछ भी नहीं है। अपने 2 वरदान देने को कहा था, उनके भी मिलने में संदेह है। जानो मर्म राम हंसी कहीं, तुम्हें कोहाब परम प्रिय अहीं। थाती राखिन मांगहु काहूँ, बिरस गहूँ मोहि भोर सुभाऊँ। राजा ने हंसकर कहा कि अब मैं तुम्हारा मर्म मतलब समझा। मान करना तुम्हें परम प्रिय है। तुम उन वीरों की थाती धरोहर रखकर फिर भी कभी मांगा ही नहीं, और मेरा भूलने का स्वभाव होने से मुझे भी वह प्रसंग याद नहीं रहा। झूठ हूँ हम दोष जन दे हूँ, दुई कै चारि मांगी मुकुले हूँ। रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। मुझे झूठ मूठ दोष मत दो, चाहे 2 के बदले 4 बार मांग लो। रघुकुल में सदा से यह रीति चली आ रही है कि प्राण भले ही चले जाए पर वचन नहीं जाता है। ऐसा राजा दशरथ जी ने केकई से कहे। नहीं असत्य सम पातक पूंजा, गिर सम होय कि कोटि की गूंजा। सत्य मूल सब स्कृत सुहाए, वेद पुराण विदित मनु का गाये। असत्य के समान पापों का समूह भी नहीं है। क्या करोड़ों गुंजिया मिलकर भी कहीं पहाड़ के समान हो सकती है? सत्य ही समस्त उत्तम सुकृति पूर्णों की जड़ है। यह बात वेद पुराणों में प्रसिद्ध है और मनु जी ने भी यही कहा है। तही पर राम शपथ करी आई, सुकृति सने अवध रघुराई। बात दृढ़ाई कुमति हंसी बोली, कुमत बिहग कुलग चनु खोली। उस पर मेरे द्वारा श्री राम जी की शपथ करने में आ गई, मुझसे निकल पड़ी। श्री रघुनाथ जी मेरे स्वीकृति पुण्य और स्नेह की सीमा है। इस प्रकार बात पक्की करा करके दुर्बुद्धि के कई हंस करके बोली, मानो उसने कुमत बुरे विचार रूपी दुष्ट पंछी बाज को छोड़ने के लिए उसकी कुल्हड़ी आंखों पर की टोपी खोल दी। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। भूप मनोरथ सुभग बनु, सुख
सुख सुविहंग समाज भिलन जिमी छाड़न चहिता बचन भयंकर बाज। सियावर रामचंद्र की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। राजा का मनोरथ सुंदर वन है, सुंदर सुंदर पंछियों का समुदाय है। उस पर भिलनी की तरह के कई अपनी वचन रूपी भयंकर बात छोड़ना चाहती है। मास प्राण तेरहवा विश्राम। सुनहु प्राण प्रिय भावत जी का, देहु एक बार भरत ही टीका। मांगहु दूसर बर कर जोरी, पुरबहु नाथ मनोहर्थ मोरी। वह बोली, हे प्राण प्यारे सुनिए, मेरे मन को भाने वाला एक वर तो दीजिए, भरत को राज तिलक, और हे नाथ दूसरा वर भी मैं हाथ जोड़ करके मांगती हूँ, मेरा मनोरथ पूरा कीजिए। तापस भेष विशेष उदासी, 14 वर्ष राम बनवासी। सुन मृदु बचन भेपहिय शोकु, शशिकर छुअत विकल जिमि कोकु। तपस्वियों के भेष में विशेष उदासीन भाव से राम राज्य और कुटुंब आदि की ओर से भली भांति उदासीन होकर के विरक्त मुनियों की भांति राम 14 वर्ष तक वन में निवास करें। कैकेयी के कोमल विनय युक्त वचन सुनकर के राजा के हृदय में ऐसा शोक हुआ जैसे कि चंद्रमा की किरणों के स्पर्श से चकवा विकल हो जाता है। गहूँ सहमय नहीं कुछ कहीं आवा, जनु सचान बन झपटहु लावा। विवरण भव निपट नर पालू, दामिनी हनो मनहु तरु तालू। राजा सहम गए, उनसे कुछ कहते न बना, मानो बाज वन में बटेर पर झपटा हो। राजा का रंग बिल्कुल उड़ गया, मानो ताड़ के पेड़ को बिजली को ने मार दिया हो। जैसे ताड़ के पेड़ पर बिजली गिरने से वह झुलस कर के बदरंगा हो जाता है, वहीं हाल राजा का हुआ। माथे हाथ मुदी दो लोचन, तनु धरि सोच लाग जनु सोचन। मोरि मनोरथ सुर तरु फूला, भरत करनि जिमि हरतहु समूला। माथे पर हाथ रख करके दोनों नेत्र बंद करके राजा ऐसे सोच करने लगे, मानो साक्षात सोच ही शरीर धारण करके सोच रहा हो। वे सोचते हैं, हाय मेरा मनोरथ रूपी कल्प वृक्ष फूल चुका था, परंतु फलते फलते कैकेयी ने हथनी की तरह उसे जड़ समेत उखाड़ करके नष्ट कर दिया। औध उजार किन कैकेयी, दाहिन से अचल विपत्ति के नई। कैकेयी ने अयोध्या को उजाड़ करके रख दिया और विपत्ति की अचल सुदृढ़ नींव डाल दी। कौन ही असर का भयऊँ गयऊँ नार विश्वास, जोग सिद्ध फल समय जिमि जतहि अविद्या नाश। सियावर रामचंद्र की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। किस अवसर पर क्या होगा, स्त्री का विश्वास करके मैं वैसे ही मारा गया जैसे कि योगी की सिद्ध रूपी फल मिलने के साथ योगी की अविद्या नष्ट कर देती है। यही विधि राव मन ही मन झाँखा, देख कुभाति कुमति मन माखा। भरत की राउत पूत न होहि, आनहु मोल वेसाई की मोही। इस प्रकार राजा मन ही मन झीक रहे हैं। राजा का ऐसा बुरा हाल देख करके दुर्बुद्धि कैकेयी मन में बुरी तरह से क्रोधित हुई और बोली, क्या भरत आपके पुत्र नहीं है? क्या मुझे आप दाम देकर के खरीद करके लाए हैं? क्या मैं आपकी विवाहिता पत्नी नहीं हूँ? जो सुनि अरु अस लाग तुम्हारे, काहे न बोलहु बचन संभारे। देहु उतरहु अनुकरहु नाहि, सत्य संग तुम रघुकुल माही। जो मेरा वचन सुनते ही आपको बाण सा लग गया हो, आप सोच समझ कर बात क्यों नहीं करते? उतर दीजिए, हाँ कीजिए, नहीं तो नहीं मना कर दीजिए। आप लोग वंश में सत्य प्रतिज्ञा वाले प्रसिद्ध हैं। देन कहूँ अब जनि बर देहूँ, तजहूँ सत्य जग आप अपजस लेहूँ। सत्य सराय कहूँ बर देना, जानहु ले मांगी चबेना। आपने ही बर देने को कहा था, अब भले ही न दीजिए, सत्य को छोड़ दीजिए और जगत में अपजस लीजिए। सत्य की बड़ी सराहना करके वर देने को कहा था, समझा था कि क्या चबेना ही मांग लेगी? शिविद धीचि बलि जो कुछ भाषा, तनु धनु तजहु बचन पुन राखा। अति कुटु बचन कहूँ कैकेयी, मानो लोन जरे पर देई। राजा शिविद दीघिची और बलि ने जो कुछ कहा, शरीर और धन त्याग कर भी उन्होंने अपने वचन प्रतिज्ञा को निभाया। कैकेयी बहुत ही कड़वे वचन कर रही है, मानो जले पर नमक छिड़क रही हो। धर्म धुरंधर धीर धरी, नयन उघारे राम। धीरधुनि लिन उपास हसे, मारस मोहि कुठाऊं। सियावर रामचंद्र की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। धर्म की धूरी को धारण करने वाले राजा दशरथ ने धीरज धर करके नेत्र खोले और सिर धुन करके तथा लंबी सांस लेकर के इस प्रकार कहा कि इसने मुझे बहुत कठोर से मारा है। ऐसी कठिन परिस्थिति उत्पन्न कर दी है जिससे बच निकलना कठिन हो गया है।
आंखें दीख जरत ऋषि भारी, मनहु रोष तरवारी उघारी, मुठी कुबुद्धिधार निठराई, धरी कुबरी शान बनाई। प्रपंच क्रोध से जलती हुई केकई सामने इस प्रकार दिखाई पड़ी मानो क्रोध रूपी तलवार नंगी म्यान से बाहर खड़ी हो। कुबुद्धि उस तलवार की मुठ है, निठुरता धार है और वह कुबरी मंत्रा रूपी शान पर धर करके तेज हुई है। लखी मही पखराल कठोरा, सत्य की जुन ले मोरा, बोले राव कठिन करी छाती, बानी सभी नहीं उता से सुहाती। राजा ने देखा कि यह तलवार बड़ी ही भयानक और कठोर है और सोचा क्या सच ही यह मेरा जीवन लेगी। राजा अपनी छाती कड़ी करके बहुत ही नम्रता के साथ उसके कई को प्रिय लगने वाले वाणी बोले। प्रिया बचन कस कहीं कुभाती, भीर प्रीति प्रीति करी हाथी, मोरे भरत राम दुई आँखी, सत्य कहूँ करी शंकुर साखी। हे प्रिय, हे भ्रू, विश्वास और प्रेम को नष्ट करके ऐसी बुरी तरह के वचन कैसे कह रही हो। मेरे तो भरत और राम दो आंखें अर्थात एक से एक है, बढ़कर है। यह मैं शंकर जी की साक्षी देकर के सत्य कहता हूँ। औसी दूत मैं पठुब प्राता, हे बेग सुनत दो भ्राता, सुदिन सोधि सब साज सजाई, दो भरत कहु राज बजाई। मैं अवश्य सवेरे ही दूत भेज दूंगा, दोनों भाई भरत शत्रुघ्न सुनते ही तुरंत आ जाएंगे। अच्छा दिन शुभ मुहूर्त सुधवा करके सब तैयारी करके डंका बजाकर मैं भरत को राज दे दूंगा। लोभुन राम राज करो, बहुत भरत पर प्रीति, मैं बड़े छोटे विचार जियत करतहु हरहु निपनीति। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। राम को राज का लोभ नहीं है और भरत का उन पर बड़ा ही प्रेम है। मैं ही अपने मन में बड़े छोटे का विचार करके राजनीति का पालन कर रहा था, बड़े को राज तिलक देने जा रहा था। राम सपत सत कहूँ सुभाऊँ, राम मातु कुछ कहूँ न काहूँ, मैं सब किन्न ते बिन पूछे, ते परहु मनोरथ छूछे। राम की 100 बार सुगंध खाकर मैं स्वभाव से ही कहता हूँ कि राम की माता कौशल्या ने इस विषय में मुझसे कुछ भी नहीं कहा। अवश्य मैंने तुमसे बिना पूछे यह सब किया, इसी से मेरा मनोरथ खाली गया। ऋष परिहर्ष अब मंगल साजू, कुछ दिन गए भरत युवराजू, एक ही बात मोय दुख लागा, बर दूसर असमंजस मांगा। अब क्रोध छोड़ दे और मंगल साज साज, कुछ ही दिनों बाद भरत युवराज हो जाएंगे। एक ही बात का मुझे दुख लगा कि तूने दूसरा वरदान बड़ी अड़चन का मांगा है। जहु हृदय जरत ते ही आचा, ऋष परिहास की साचहु साचा, कहु तजी रोष राम अपराधु, सब कहूँ कहूँ राम सुठि साधु। उस आँच से अभी मेरा हृदय जल रहा है। यह दिलगी में, क्रोध में अथवा सचमुच में वास्तव में सच्चा है। क्रोध को त्याग करके राम का अपराध तो बता। सब कोई तो कहते हैं कि राम बड़े ही साधु हैं। तुहु सराहि कर सिसनेहु, अब सुनि मोहि भयउ संदेहु, जासु स्वभाव अरहु अनुकूला, सो किमि करहु माति प्रतिकूला। तुम स्वयं ही राम की सराहना करती है और उन पर स्नेह किया करती है। अब यह सुनकर के मुझे संदेह हो गया कि तेरी प्रशंसा और स्नेह कहीं झूठे तो न थे। जिसका स्वभाव शत्रु को भी अनुकूल है, वह माता के प्रतिकूल आचरण क्यों करेगा। प्रिया हास ऋष परिहरि मांगु, विचार विवेकु, देख देखो अब नयन भरी, भरत राज अभिषेक। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। हे प्रिय, हंसी और क्रोध छोड़ दे और विवेक उचित अनुचित विचार करके वर मांग, जिसे अब मैं नेत्र भर करके भरत का राज्याभिषेक देख सकूं। जिये मीन बरुबान विहीना, मन विपिन फनिक जिये दुख दीना, कहूँ स्वभाव न छल मन माही, जीवन मोर राम बिनु नाही। मछली चाहे बिना पानी के जीते जी रह जाए, सांप भी चाहे बिना मणि के दिन दुखी होकर के जीता रहे, परंतु मैं स्वभाव से ही कहता हूँ, मन में जरा भी छल रख करके नहीं कहता हूँ। मेरा जीवन राम के बिना नहीं है। समुझय देख जिये प्रिय प्रणा, जीवन राम दर्शत आधीना, सुन मृदु वचन कुमति अति जरई, मनहु अनल आहुति घृत परई। हे चतुर प्रिय जी, में समझ देख मेरा जीवन श्री राम के दर्शन के अधीन है। राम के कोमल वचन सुनकर दुर्बुद्धि केकई अत्यंत जल गई, मानो अग्नि में घी की आहुति पड़ गई हो।
कह करऊँ किन कोटि उपाऊँ, यहाँ न लागहूँ राउर माया। देखे किले अजस करी नाही, मोहि न बहुत प्रपंच सुहाई। केकई कहते हैं कि आप करोड़ों उपाय क्यों न करें, यहाँ आपकी माया चलबाजी नहीं चलेगी। या तो मैंने जो मांगा है सो दीजिए, नहीं तो नहीं मना करके अपजस लीजिए। मुझे प्रपंच पखड़े नहीं सुहाते हैं, नहीं अच्छे लगते हैं। राम साधु तुम साधु सयाने, राम मातु भली सब पहचाने। जस कौशल्या मोर भलता का, तस फल उन्हु देव करि साचा। राम साधु हैं, आप सियाने साधु हैं, और राम की माता भी भली है। मैंने सबको पहचान लिया है। कौशल्या ने मेरा जैसा भाला चाहा है, मैं भी साका करके याद करके योग्य उन्हें वैसा ही फल दूंगी। होत प्रातु मुनि भेष धरी, जो न राम बन जाए। मोर मरनु राउर अजस, नृप समुझाऊँ अवमान। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। सवेरा होते ही मुनि का भेष धारण करके यदि राम वन को नहीं जाते हैं तो हे राजन, मन में निश्चय समझ लीजिए कि मेरा मरना होगा और आपका अपजस लगेगा। अस कहीं कुटिल भाई उठ ढाठी, मानहु रोष तरंगिनी बाढ़ी। पाप पहाड़ प्रगट भई सोई, भरी क्रोध जल जाइन जोई। ऐसा कहकर कुटिल के कई उठ खड़ी हुई, मानो क्रोध की नदी उमड़ पड़ी हो। वह नदी पाप रूपी पहाड़ से प्रकट हुई और क्रोध रूपी जल से भरी है। ऐसी भयानक है कि देखी नहीं जाती। दो बर कूल कठिन हठ धारा, भौर कुबरी बचन प्रचारा। दाढ़ भूप रूप तरु मूला, चली विपत्ति बारिद अनुकूला। दोनों वरदान उस नदी के दो किनारे हैं। केकई का कठिन हठ की उसकी तीव्र धारा है और कुबरी मंत्रा के वचनों की प्रेरणा ही भौर है। वह क्रोध रूपी नदी दशरथ रूपी वृक्ष को जलमूल से ढाती हुई विपत्ति रूपी समुद्र की ओर सीधी चली गई। लखी नरेश बात पुरी साची, तिय मिस मीचु शीस पर नाची। कही पद विनय किन्न पैठारी, जहि दिन कर कुल होय कुठारी। राजा ने समझ लिया कि यह बात सचमुच वास्तव में सच्ची है। स्त्री के बहाने मेरी मृत्यु ही सिर पर नाच रही है। तो तदंतर राजा के केकई के चरण पकड़ के उसे बैठा करके विनती की कि तू श्री कुल रूपी वृक्ष के लिए कुल्हाड़ी मत बन। मांगु मात अबहि देऊ तोहि, राम विरह जनि मारिस मोहि। राखु राम कह जो तेहि भांति, नहीं त जरहि जन्म भरी छाती। तू मेरा मस्तक मांग ले, मैं तुझे अभी दे दूं, पर राम के विरह में मुझे मत मार। जिस किसी प्रकार से हो तू राम को रख ले, नहीं तो जन्म भर तेरी छाती जलेगी। देख व्याधि असाधु निपु, परहु धरनि धुनि माथ। कहत परम आर्थ बचन, राम राम रघुनाथ। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। राजा ने देखा कि रोग असाध्य है, तो वे अत्यंत आर्तवाणी से हाय राम हाय रघुनाथ कहते हुए सिर पीट करके जमीन पर गिर पड़े। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। जय श्री सीताराम जी हरि, जय श्री सीताराम जी हरि। जय श्री सीताराम जी हरि, जय श्री सीताराम जी हरि। जय श्री सीताराम जी हरि, जय श्री सीताराम जी हरि। जय श्री सीताराम जी हरि, जय श्री सीताराम जी हरि। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय। सब देवता आश्रम गए, शंभु गए कैलाश। सियावर रामचंद्र की जय, पवन पुत्र हनुमान की जय।